I want to be a director. I want to be a filmmaker. The moment you say this thing to your family or friends, everyone is like, "What risk hai yaar ye aur field mein?" And then lot of doubt comes in ki boss, kya main director ban paunga? Filmmaking mein itna zyada competition hai. What will happen and how and what I should do about it? So guys, this video is all about understanding ki filmmaking career kya hai. दूसरा चीज़ कि अगर आप मुंबई आना चाहते हो, मुंबई में पढ़ना चाहते हो, तो what are the options that you can look for? Which are the colleges that are best and reasonable? क्योंकि obviously there are a lot of courses, there are a lot of colleges who are asking like 25 लाख, 30 लाख, क्या वो compulsory है? Also I'm gonna answer कि formal education film industry में कितना importance रखता है? At the same time, I'll tell you about BFT and MP course also, जिसके बारे में मैंने सुबह वीडियो डाला है, where I spoke to the students from the course itself and how helpful it is. Because बहुत सारे questions हैं इस course को लेके कि क्या career scope हो सकता है, what all you can do. And yes, comparatively, if you study from the institute which is owned by a director himself, वो और बोलता है ना normal college में क्या फर्क हो सकता है. So guys, if you are interested in film and want to make a career in film industry as a director, cinematographer, make sure that you watch the video till the end, because there's a lot of things that you will understand and it'll help you to take a better decision for your career. Let's start with the first question. How important is a formal education in film studies? Guys, important तो नहीं है, आप field पे भी सीख सकते हो. फ़र्क इतना ही आ जाएगा कि अगर आपके पास formal education है, like which is you have a degree, it will help you to understand things better and faster, rather than you know spending 5-7 years, you might you know do a 2-year course or a 3-year course, and then when you venture out during your internship and start working, it will be really fruitful for you, because you will understand not only कि technically आपको किसी ने कितना बता दिया या set पे वो भी important है, but अगर आपको theory भी पता होगी, it will really enhance your learning skills and will make you a better person on the set, which will give you more and more opportunity. So yes, formal education to an extent is important अगर आप afford कर सकते हो तो. And I don't want to demotivate people, those who can't afford it. अगर आपको लगता है कि आप पढ़ाई नहीं कर सकते और आपको set पे जाना है, आप किसी भी तरीके से अपना करियर बनाओगे, तो yes, if you are somebody like that who cannot afford to study at all, like film studies, and after your 12th want to venture out on the sets, you can do it. Now it completely depends on how fast you learn, what you do and how you do. Next question जो मुझे counseling के time बहुत ज़्यादा आता है कि मैम, अगर मैं रमेश सिप्पी या सुभाष गाई की फिल्म इंस्टीट्यूट में पढ़ता हूँ तो डायरेक्टर्स मुझे पढ़ाएंगे और मुझे मौका मिल जाएगा एंड आई कैन डायरेक्टली बिकम अ डायरेक्टर एंड एट द सेम टाइम इफ़ आई डू अ कोर्स फ्रॉम अ नॉर्मल कॉलेज जिसकी 1.5 लाख फीस होती है पूरे 3 साल की, तो मुझे क्या अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी? लेट मी टेल यू गाइज, इफ़ यू हैव मनी एंड यू थिंक दैट यू कैन स्पेंड दैट मच, लाइक 25 लाख, 30 लाख, 15 लाख ऑन अ कोर्स for a year or 3 year, then you can go with it, because yes, indeed you will have a better opportunity, better exposure, because वहाँ पे उनके दोस्त ही director होते हैं, actor होते हैं, वही लोग आपको पढ़ाएंगे जो कि industry में already है. तो yes, it will give you a benefit and an exposure, because they are charging you that much, तो obviously उतना तो आपको मिल ही जाता है. And yes, if you are doing a course which is affiliated with Mumbai University, आप 3 साल का प्रोग्राम कर रहे हो, उसका एक बेनिफिट है कि आपके 3 साल के प्रोग्राम के बाद आप MBA कर सकते हो, आपका फील्ड चेंज कर सकते हो. You have lot of advantage of doing a 3 years graduation course. वो अपना है. And at the same time, if you do it from the private institutes, आप फिल्म में ही कुछ ना कुछ कर लोगे. But इतने पैसे है तो डालो, नहीं है तो अगर आप यहाँ पे डाल रहे हो जो कि नॉर्मल कॉलेज है, लाइक UPG, KC, जिनका एक्सपोजर बहुत ही अच्छा है, वो अपने बच्चों को इंटर्नशिप दिलवाते हैं, दे मेक देम वर्क ऑन फील्ड, दे हैव गुड इक्विपमेंट्स टू, सो यस, द एक्सपोजर इज गिवन. यही फर्क है कि 25 लाख यहाँ पे है, 1.5 लाख रुपए सेम कोर्स आप कर रहे हो, तो यहाँ पे क्या होगा, बच्चों को थोड़े ज़्यादा हाथ पैर मारना पड़ेगा कि वो इंडस्ट्री में जाए. जब वो इंटर्नशिप जाता है तो ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टैक्ट्स बनाए, बट टीचिंग में जो है वो ज़्यादा फर्क नहीं आता है. नाउ हियर डिपेंड्स ऑन द स्टूडेंट दैट वो अपनी स्किल को कितना पॉलिश करता है, कितना काम करता है, कितने कॉन्टैक्ट्स बनाता है और हर एक अपॉर्चुनिटी को ट्राई करता है ताकि उसे वो एक अपॉर्चुनिटी मिले जो कि वो चाहता है.
ना कि वो बैठा रहे कि बॉस हाँ यही आएगी तो मैं करूँगा, मैं सीधे डायरेक्टर बनना चाहता हूँ। समझो अगर आपको एडी का काम मिलता है, समझो आपको एडिटिंग का काम मिलता है, समझो आपको यू नो सेट्स पे जाके असिस्ट करने का काम मिलता है, वो भी आपको अपॉर्चुनिटी लेनी चाहिए। बिकॉज दिस इंडस्ट्री इज़ लाइक, आप डायरेक्टली जाके डायरेक्टर सीट पर थोड़ी बैठोगे यार, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखनी पड़ती है। सो चाहे आप 25 लाख का कोर्स करो, चाहे 1.5 लाख का कोर्स करो, कम्प्लीटली डिपेंड करता है आप पे कि आप अपॉर्चुनिटी कैसे एक्सप्लोर करते हो और आप अपने स्किल्स को किस तरीके से एडवांस करते हो, आप आपका विजन कैसा है। एंड ट्रस्ट मी गाइज, इफ़ यू हैव द विजन, पैशन, कमिटमेंट, कंसिस्टेंसी, यू विल मेक बिग इन दिस इंडस्ट्री फॉर श्योर। आप कहीं से भी बिलोंग करते हो, आप चाहे 1.5 लाख भरा हो या 25 लाख भरा हो, 25 लाख भर के भी गाइज मैंने देखा है आफ्टर दे आर डन विद द कॉलेज ऑन देयर ओन वो एक प्रोजेक्ट नहीं उठा पाते हैं। सो इट्स नॉट अबाउट द 25 लाख्स एंड स्टडिंग इन अ डायरेक्टर्स स्कूल, इट इज़ अबाउट योर टैलेंट एंड स्किल एट द एंड ऑफ द डे। Now let's come back to the BFT NMP course. अगर आपने मेरा वीडियो नहीं देखा है जो सुबह में मैंने डाला है, प्लीज़ देख लीजिए। इफ़ यू वॉन्ट टू मेक करियर इन फिल्म इंडस्ट्री और आप ये कोर्स करना चाहते हैं तो, बिकॉज इन दैट वीडियो आई हैव स्पोकन टू UPG और KC एंड DGMC के बच्चे से। DGMC का जो स्टूडेंट है वो MA इन फिल्म टेलीविजन एंड न्यू मीडिया प्रोडक्शन कर रहा है एंड UG प्रोग्राम कर रहे हैं फ्रॉम UPG एंड KC कॉलेज। तो बच्चों ने खुद अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है एंड वो बहुत ही ऑनेस्ट कि उनका कोर्स कैसे चल रहा है, इसमें आप क्या सीख रहे हो। सो रादर देन डूइंग अ नॉर्मल BMM विच इज अ कम्युनिकेशन कोर्स, इफ यू आर समबडी हु वांट्स टू स्टडी फिल्म, यू शुड स्टडी BA FT NMP। बिकॉज FT NMP का कैसा है, आप प्रोडक्शन में काफी सारा काम होता है, लाइट, साउंड, एडिटिंग, VFX, ग्राफिक्स, देन यू टॉक अबाउट यू नो सिनेमेटोग्राफी, स्क्रिप्ट राइटिंग, ये सारी चीजें आप 3 साल में सीखते हो विच इज कमिटेड टू प्रोडक्शन एंड दैट विल हेल्प यू टू फेच अ बेटर जॉब। नाउ व्हेन यू टॉक about career, film is not just Bollywood, Telugu film industry, Tamil film industry, Punjabi film industry, you talk about Marathi film industry, there are lot of film industry. इंडियन फिल्म इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा बड़ी है, जस्ट बॉलीवुड नहीं है, बॉलीवुड इज़ अ मोस्ट पॉपुलर वन, बट अपार्ट फ्रॉम दैट ऑल्सो देर इज़ फिल्म इंडस्ट्री। सो अगर आपको बॉलीवुड में नहीं मिलता है, आप रीजनल फिल्म इंडस्ट्री से भी शुरू कर सकते हो। नाउ तो यू हैव मोर अपॉर्चुनिटी फॉर द जॉब एंड अर्निंग विच इज़ OTT प्लेटफॉर्म विच इज़ योर नेटफ्लिक्स, Amazon, यहाँ पर आपने देखा होगा कितना कॉन्टेंट बन रहा है। नाउ फॉर कॉन्टेंट प्रोडक्शन ऑब्वियसली देर इज़ अ बजट, इफ़ देर इज़ अ बजट ऑब्वियसली देर इज़ अ टीम रिक्वायर्ड। अगर आपके पास पर्टिकुलर प्रोडक्शन का नॉलेज है तो आप OTT प्लेटफॉर्म्स के लिए काम कर सकते हो विच इज अगेन फिल्म मेकिंग, डायरेक्शन, एडिटिंग, राइटिंग, एवरीथिंग इज इन्वॉल्व। नेटफ्लिक्स कौन नहीं देखता, Amazon Prime कौन नहीं देखता, आपने खुद कितनी सारी सीरीज तो अभी कोविड के टाइम पे बिंज वॉच करी, अभी भी हम सीरीज देखते हैं, मतलब अब टीवी तो हम देखते नहीं, हम सीधे Amazon पे चले जाते हैं, चलो ये सीरीज आई है ये देखते हैं। इंडीड यस, देयर इज लॉट ऑफ जॉब अपॉर्चुनिटीज इफ यू डू दिस पर्टिकुलर कोर्स। If we talk about colleges in Mumbai, because obviously अगर आपको फिल्म में करना है और बॉलीवुड एक्सप्लोर करना है, ऑडिशंस देनी है या डायरेक्टर्स के साथ काम करना है, तो मुंबई इज़ वन ऑफ द ऑप्शन दैट यू कैन कम। एंड इफ़ यू आर कमिंग टू मुंबई, नो नीड टू गो फॉर ओनली एक्सपेंसिव वंस, यू कैन डू FT NMP कोर्स जो कि मुंबई यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है, रिकग्नाइज 3 ईयर्स UGC प्रोग्राम है। आई विल पुट द लिस्ट ऑफ द कॉलेजेस इन माई डिस्क्रिप्शन बॉक्स, वो आप एक बार देख लेना, यू नो बेस्ट कॉलेजेस इन मुंबई। अगर आप मुझे टॉप 2 पूछो तो मैं UPG और KC बोलूँगी, रेस्ट ऑफ द कॉलेजेस का नाम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर इन दो कॉलेजेस में आपको नहीं मिला और कौन से कॉलेजेस हैं जिनमें FT NMP हो रहा है, आप डेफिनेटली ट्राई करना, बिकॉज रीजनेबल फीस है एंड एट द सेम टाइम इट गिव्स यू अ बेटर करियर ऑप्शन एंड विल डेफिनेटली हेल्प यू टू फुलफिल योर ड्रीम ऑफ वर्किंग इन अ फिल्म इंडस्ट्री एज अ डायरेक्टर, एज अ प्रोड्यूसर, एज एन एडिटर, ग्राफिक डिजाइनर, जो भी आप करना चाहते हो। I hope guys video was helpful. Still, if you have any questions related to filmmaking career, you can write in the description box. And as you know, I do one-on-one personal counseling session, जो कि paid session है. So, अगर आप one-on-one मुझसे बात करना चाहते हो, तो there is a number and a email ID in the description box. आप उस पर एक message drop कर देना WhatsApp पे या email कर देना. My team will get back to you with the details. Thanks for watching guys and stay tuned for a lot of such informative videos on Media Mentor. Don't forget to like, share and subscribe.